أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے سامنے وال کلاک کا ایک پروجیکٹ لے کر حاضر ہوا ہوں. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں جیسا کہ آپ لوگوں کو سکرین پر دکھایا جا رہا ہے، جو ایک 3D کلاک ہے، جو ایک 3D وال کلاک ہے، تو اس طرح کا وال کلاک میں آپ کو کورل ڈرا پر ڈرا کرنا سکھاؤں گا. آج کی ویڈیو ہے کچھ لمبی ہونے جا رہی ہے، کیونکہ اے ٹو زی پروجیکٹ جو ہے میں آپ لوگوں کو آج کی اس ویڈیو میں سمجھانے جا رہا ہوں. ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے گی، کیونکہ آج کی ویڈیو کا جو ٹاپک ہے وہ کافی امپورٹنٹ ہے. اس میں ہم کچھ جیومیٹریکل ویلیوز وغیرہ بھی ہم لوگ یہاں پہ یوز کرنے جا رہے ہیں، تو آج کی اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے گا اور ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا. لیکن ناظرین، یہاں ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنا مختصر سا تعارف کرا دوں. ناظرین، میرا نام محمد انس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ہمارا یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس. آپ لوگ ہمارے چینل پر آئیں، ہمارے چینل کی ویڈیوز کو دیکھیں. اگر آپ لوگوں کو ہمارا کنٹینٹ اچھا لگے، ویڈیو کی کریٹیویٹی، اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کی پسند آئیں، تو آپ لوگ ہمارے چینل کو یا ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور سبسکرائب کرنے کے فوراً بعد بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجیے گا، کیونکہ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کے تھرو پہنچ جائے گی. تو اوکے ناظرین، یا بنا آپ لوگوں کا مزید ٹائم ویسٹ کیے بغیر یہاں میں ویڈیو کو سٹارٹ کرتا ہوں. اس طرح کے کلاک کو ڈرا کرنے کے لیے سب سے پہلے تو آپ لوگوں کے پاس سافٹ ویئر ہونا چاہیے کورل ڈرا 9. کورل ڈرا کے باقی بھی کافی سارے ورژن ہیں، لیکن یہاں پر جو ہے میں کورل ڈرا 9 کا ہی یوز کروں گا. یہاں پر جو ہے میرے پاس انگریڈینٹس ہے جسٹ صرف جو وال کلاک کے اندر کا جو ایریا ہے بارڈر کا، اس میں جو ٹیکسچر ہے وہ میں نے یہی نیٹ پر سے اٹھایا تھا. اوکے ناظرین، سب سے پہلے تو میں یہاں پر فوٹو کو امپورٹ کر لیتا ہوں تاکہ مجھے آئیڈیا مل سکے کہ میں نے کس طرح کی جو ہے وال کلاک ڈرا کرنی ہے. تو میں نے یہاں پہ جے پی جی فائل بنا کر رکھی ہوئی ہے، تو میں اسے یہاں پر امپورٹ کر لیتا ہوں. اوکے ناظرین، فائنلی تو ہے ہم لوگوں نے یہاں پر ایک جے پی جی فائل امپورٹ کر لی ہے. اوکے ناظرین، تو یہاں تک تو ہم لوگوں نے کر لیا. اب آپ کو کیا کرنا ہے، اس میں جو ہے کافی سارے سرکلز ہم لوگوں نے ڈرا کرنے ہیں. سرکلز میں ہم لوگ ڈفرینٹ کلرز فل کر دیں گے اور باقی کا کام جو ہے ہم لوگ اس کے بعد کریں گے. اوکے ناظرین، سب سے پہلے تو ہے میں اپنے اس فوٹو کو میں نے یہاں پہ امپورٹ کیا، اور امپورٹ کر لینے کے بعد یہاں پر جو ہے تھوڑی سی پروسیسنگ وغیرہ ہو رہی ہے، تو فائنلی جو ہے یہ ہمارے سامنے ریزلٹ آ گیا ہے. اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے، اسے میں تھوڑا سا کروپ کر لیتا ہوں فوٹو کو اپنی، جو کہ مجھے جو ہے ایک کلاک ہی نظر آئے، تو میں ایک کلاک جتنا میں اس ایریے کو کروپ کر لیتا ہوں. یہاں پر میں نے اس کو کر دیا کروپ. اوکے ناظرین، اب ہمیں کیا کرنا ہے، جیسا کہ آپ لوگوں کو یہاں پر دکھایا گیا ہے بالکل یہی ٹیکسچر میں اس میں یوز کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلے ہمیں جو ہے ایک سرکل ڈرا کرنی ہوتی ہے کسی بھی سائز کی. میں یہاں پر سرکل لے لیتا ہوں. میں جسٹ آپ لوگوں کو یہاں پر ایگزامپل دینے جا رہا ہوں. تو یہاں پر جو ہے میں نے ایک سرکل ڈرا کر لی ہے میکسیمم سائز کی، اور اس میں جو ہے اپنے ٹیکسچر کو پاور کلپ کر دیا ہے. اوکے ناظرین، اب ہمیں کیا کرنا ہے، اب ہمیں یہاں پہ سرکلز میں یہاں پہ گنتا ہوں کتنے سرکلز ہمارے پاس آئے ہیں. ایک یہ والا، دو، تین، چار، پانچ، ٹوٹل ہم لوگوں نے 5 سرکل ڈپلیکیٹ کرنے ہیں اس کے اندر. اوکے ناظرین، اس کے لیے میں اسی کو یہاں پہ میں کر کے اتنے حصے پر میں اس کو کرتا ہوں ڈپلیکیٹ، اور ڈپلیکیٹ کر لینے کے بعد اندر کی ساری چیزوں کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. اس طرح سے یہ ہمارے پاس 1 ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے میں ایک اور سیکنڈ اس کے اندر ڈرا کرتا ہوں، پھر ایک اور جو ہے اس کے اندر ڈرا کرتا ہوں، اور ایک اور ڈرا کر لینے کے بعد جو ہے میں ایک اور اندر کی جانب کو میں ڈرا کرتا ہوں.
इस तरह से, और एक और जो है मैं एक और सिंपल सा इसके अंदर ड्रॉ कर लेता हूँ। तो फाइनली फ्रेंड्स हमारे सामने ये सर्कल्स आ गए हैं। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो है हमें इसमें एक शेडो सी क्रिएट करनी है, वो मैं आप लोगों को यहाँ करना सिखा देता हूँ। इसको हम लोगों ने यहाँ पे करना है डुप्लीकेट, या हम लोगों ने डुप्लीकेट कर लिया। डुप्लीकेट कर लेने के बाद अंदर की सारी चीज़ों को मैंने इसकी ख़त्म कर देना है, और यहाँ पर मैंने इसकी शेडो को ड्रॉप करना है। यहाँ से मैंने इसकी शेडो को ड्रॉप किया, और शेडो को ड्रॉप कर लेने के बाद यहाँ से जो है मैं इसे आउटसाइड पे कर देता हूँ। जैसे ही मैंने आउटसाइड पे गया तो आप लोग देख सकते हैं कि इनर एंड आउटसाइड पे यहाँ पे जो है शेडो शो हो गई है। इसकी ओपेसिटी को मैं यहाँ से कर देता हूँ 5। जैसे मैंने 5 ओपेसिटी की तो हमारे सामने ये रिजल्ट शो हो गया है। तो ओके नाज़रीन, यही हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। इसको जो है मैं सर्कल से सेपरेट करता हूँ, सर्कल को डिलीट करता हूँ, और इसके ऊपर सेट करके और इसको मैं अपने डिज़ाइन में पावर क्लिप कर लेता हूँ। ओके नाज़रीन, अब हमें क्या करना है, अब हम जो है कलर्स फिल करते हैं। सबसे पहले इसमें हम लोग कलर फिल करते हैं, सबसे बाहर वाली जो है लेयर उसमें हम लोग कलर फिल करते हैं। बल्कि मैं अपने क्लॉक को यहाँ से थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ ताकि ये वाजह तौर पर आप लोगों को इसकी लाइंस दिखाई दें। ओके नाज़रीन, ये जो है हमारे सामने बेस्ट है। अब मैं जो है इसमें अनग्रुपाल करके कलर्स फिल करता हूँ। सबसे पहले इसमें जो है हम लोगों ने फाउंटेन कलर फिल करना है। फाउंटेन कलर मैं यहाँ पे फिल करूँगा, और उसमें जो है डिफरेंट शेड्स की मदद से जो है मैं यहाँ पर बनाऊँगा। यहाँ पर मैं RGB कलर में जो है गोल्डन कलर डाल देता हूँ इस तरह से, और जो है सेंटर वाले नोट्स में जो है मैं यहाँ पर कलर देता हूँ वाइट, और इनको मैं जो है थोड़ा सा मूव कर देता हूँ इस तरह से। तो फाइनली फ्रेंड, इसके बाद जो सेकंड जो है हमारी, उसमें हम लोगों ने यहाँ पर रेड कलर फिल कर देना है। रेड कलर फिल कर लेने के बाद जो है उसके बाद की जो लेयर है उसको मैं यहाँ से थोड़ा सा और छोटा कर लेता हूँ यहाँ पर, और इसमें मैं कलर अब फिल करता हूँ। यहाँ से मैं कलर बनाता हूँ, यहाँ पे आए 6, 9 और यहाँ पे 36 करके मैंने इसको ओके कर दिया। तो फाइनली फ्रेंड्स हम लोगों के सामने ये कलर आ गया है। अब हमें करना क्या है, बाकी सारा जो प्रोसेस है वो मैं आप लोगों को यहाँ समझा देता हूँ। अब जो है सबसे पहले हमें ये जो है लाइंस यहाँ पर ड्रॉ करनी है, जैसा कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 की जो लाइंस हैं इनके बैक साइड पे, वो हम लोगों ने यहाँ पर क्रिएट करनी है। उसको क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पर जिस जो है यहाँ पर हम लोग लेना है, इसको मैं बल्कि यहाँ से थोड़ा सा और क्लोज कर देता हूँ इतना फाइनली। उसके बाद जिसमें हम लोगों ने लाइंस ड्रॉ करनी है उस सर्कल को यहाँ पर सिलेक्ट करना है, और उसका हम लोगों ने इस तरह से सेंटर कर लेना है, और सेंटर कर लेने के बाद जो है दोनों तरफ से हम लोगों ने इसको बिल्कुल सेंटर कर लिया। अब सेंटर कर लेने के बाद हम लोगों ने इसको कर लेना है जूम। जैसे ही मैंने इसको जूम किया, जूम कर लेने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारे पास आ गया। तो यहाँ पर जो है हम लोग ने एक रेक्टेंगुलर लगानी है, और इसमें कलर हम लोग फिल कर देते हैं ब्लैक। आउटलाइन को मैं इसके यहाँ से ख़त्म कर देता हूँ। अब मैं इसके सेंटर पर क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह से हमारी शेप में तब्दील हो गया है। इसके बाद मैंने जो है इसको यहाँ से उठाना है और यहाँ पर ला के सर्कल के सेंटर में ला के इस तरह से छोड़ देना है। ओके नाज़रीन, और यहाँ से जो है मैंने एंगल ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन में जाके एंगल कर देना है 60, और 60 करने के बाद जो है मैं इसको डुप्लीकेट करता चला जाऊंगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसको मैंने जो है इसके सेंटर में रखा, और सेंटर में रख करने के बाद जो है मैं इसको डुप्लीकेट करता चला जाऊंगा। बल्कि यहाँ पर जो है हम लोगों ने कलर यहाँ पर जो है हम लोगों ने कर लेना है 30, और 30 कर लेने पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमारे पास रोटेशन हो जाएगा बिल्कुल इस तरह से, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो ऐसा ही हम लोगों ने जो है यहाँ पर जल्द से जल्द घुमा के मैंने यहाँ पर बना देने हैं,
ओके फ्रेंड्स, फाइनली जो है हम लोगों ने यहाँ पर बना लिया है, बल्कि ये थोड़ी सी अलाइनमेंट इसकी ख़राब हो गई है, तो मैं इसको यहाँ से ठीक कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं इसका सेंटर पॉइंट देखता हूँ कौन सा है। ये सेंटर पॉइंट जो है हमारे सामने थोड़ा सा डिस्टर्ब हुआ हुआ है, तो मैं इसको यहाँ पर ठीक कर लेता हूँ। और मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ, और जूम कर लेने के बाद जो है मैं इसकी अलाइनमेंट वगैरह को ठीक कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने लाइंस को ड्रॉ किया यहाँ पर, और यहाँ से मैंने इसको इसके सेंटर में किया, और यहाँ से थोड़ा सा और, बल्कि मैं जितना भी जो है ठीक हो सकता है मैं कर लेता हूँ, ताकि जो है बाद में कोई डिस्टरबेंस जो है हमारे डिज़ाइन में पैदा ना करे। तो इसको भी मैं यहाँ पर उठा के सेंटर कर लेता हूँ। फाइनली फ्रेंड, हम लोगों ने जो है यहाँ पर सेंटर बिल्कुल कर लिया है। इसके बाद हम लोगों ने जो है यहाँ पर ड्रॉ की है, इसको जो है मैं थोड़ा सा नीचे की जानिब करूँगा, और मैं इसको करूँगा पहले थोड़ा सा नीचे की जानिब। थोड़ा सा नीचे की जानिब करने के बाद मैंने इसकी जो है थोड़ा सा ओपेसिटी को ऊपर किया, और ओपेसिटी को ऊपर करने के बाद मैंने इसको सेंटर ऑफ सर्कल पॉइंट पर इसको रोटेट कर देना है। यहाँ पर हमारे पास देखिए कितना जो है ये बिल्कुल, ये जो है हमारे पास एग्जैक्ट जो है यहाँ पे सर्कल है। तो इसको अब मैं जो है रोटेट करता चला जाता हूँ, 11 बार, 11 टाइम्स मैंने इसको रोटेट किया। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने बिल्कुल सेम इसी पोजीशन के जो है आ गए हैं। इसके बाद हमें जो है दूसरे यहाँ पर ड्रॉ करने हैं, छोटे वाले जो होते हैं सेकंड्स वगैरह के, तो उनको जो है मैं इसी को यहाँ से डुप्लीकेट करता हूँ। डुप्लीकेट कर लेने के बाद मैं इसको यहाँ पर करके छोड़ देता हूँ, और इसके भी इस पॉइंट को मैं सेंटर पर रखता हूँ। सेंटर पर रख लेने के बाद यहाँ से जो है एंगल को मैं कर देता हूँ 6, और 6 करने के बाद आप लोग यहाँ पर डुप्लीकेट करते चले जाएं, तो ये जो है बिल्कुल 60 सेकंड्स में जो है ये कन्वर्ट हो जाएंगे। 60 सेकंड्स की जो है लाइंस यहाँ पे 60 लाइंस ड्रॉ हो जाएंगी ऑटोमेटिकली। बस आप लोगों को यहाँ पे अप्लाई टू डुप्लीकेट का बटन दबाते जाना है, और इसको जो है ड्रॉ होते देखते जाना है। ओके नाज़रीन, फाइनली जो है हम लोगों ने यहाँ पर काफ़ी सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है। अब हमें जो है यहाँ पर जो है हिंसे वगैरह लिखे जाते हैं, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो वो हम लोगों ने यहाँ पर लिखने हैं। उसके लिए जो है मैं यहाँ पर कोई भी फ़ॉन्ट आप लोग यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, एरियल फ़ॉन्ट चूज़ करते हैं, या जो मर्ज़ी आप लोग यहाँ पे चूज़ करना चाहें फ़ॉन्ट चूज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे पूरी अपनी जो है क्लॉक रेडी कर लेते हैं। क्लॉक रेडी कर लेने के बाद हम लोग जो है इसको 3D में कन्वर्ट करने के लिए शेड्स वगैरह का यूज़ करेंगे। ओके नाज़रीन, तो यहाँ पर जो है कुछ देर प्रोसेसिंग के बाद बाकी बाकी सारा जो है हम लोग यहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट करते हैं अपने प्रोजेक्ट का, जो कि हमने वॉल क्लॉक का यहाँ पर स्टार्ट किया हुआ है। तो नाज़रीन, यहाँ पर जो है हम लोग कोई भी फ़ॉन्ट में यहाँ पर गिनती टाइप कर सकते हैं, और जो है मैं यहाँ पर जल्द से जल्द आप लोगों के सामने गिनती टाइप कर देता हूँ कोई भी। यहाँ जैसा कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 1, यहाँ पर मैंने लिखा है 1। 1 लिखने के बाद जो है हम अब जो है गिनती का फ़ॉन्ट वगैरह मैं यहाँ पर जो कोई भी फ़ॉन्ट आप लोग चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने 1 लिखा, 1 लिखने के बाद TIDNN, तो यही फ़ॉन्ट जो है मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ, और इसको मैं यहाँ से बड़ा कर लेता हूँ, और मैं इसको अपनी क्लॉक में सेट कर देता हूँ। बल्कि और मैं इसको यहाँ से छोटा कर लेता हूँ, डुप्लीकेट किया, और मैंने डुप्लीकेट कर लेने के बाद जो है इसको मैंने यहाँ कर दिया 2, और 2 कर लेने के बाद जो है मैंने इसको इधर सेट कर दिया 2 की जगह पर। बल्कि थोड़े थोड़े हम लोग और साइज़ को यहाँ पर छोटा कर लेते हैं, और एक और मैं डुप्लीकेट किया, डुप्लीकेट कर लेने के बाद मैंने यहाँ पे देना है 3। 3 को मैंने यहाँ पर 3 के सामने सेट किया, और उसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 4। यहाँ से मैंने 4 के सामने 4 को सेट किया, और अब मैं जो है 5 के सामने
फाइव लिख कर उसको सेट करने जा रहा हूँ। यहाँ पर जो है मैंने फाइव को सेट कर देना है, बिल्कुल इस तरह से मैंने यहाँ पे फाइव सेट किया। फाइव सेट कर लेने के बाद यहाँ पर जो है मैं सिक्स जो है सेट कर देता हूँ, और साथ ही वाले पॉइंट पर मैं यहाँ सेवन लिख लेता हूँ। सेवन लिख लेने के बाद जो है आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने लिख दिया है सेवन, और सेवन लिखने के बाद यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एट। यहाँ पर मैंने एट लिखकर एट पॉइंट पे मैंने सेट कर दिया। ऐसे ही नाइन्थ टेंथ इलेवन एंड ट्वेल्व हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं। सबसे पहले मैंने एट को यहाँ डुप्लीकेट किया, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद यहाँ पर मैं लिख दिया नाइन, और नाइन को मैंने जो है थ्री के बिल्कुल सेंटर में रखा, क्योंकि ये जो है हमारा बिल्कुल सेंटर पॉइंट है सर्कल का। तो ऐसे ही बिल्कुल सेम मेथड के साथ मैंने यहाँ पे लिखा टेन, और टेन लिखने के बाद टेन के जो है पॉइंट के सामने मैंने उसे लगा दिया। और ऐसे ही मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ अलेवन, यहाँ पर मैं लिख लिया अलेवन, और अलेवन लिखने के बाद जो है यहाँ पर बिल्कुल टॉप में मैं लिख लेता हूँ ट्वेल्व। ये ट्वेल्व लिखा, और ट्वेल्व लिखने के बाद मैं ट्वेल्व को सर्कल के सेंटर में कर दिया, और ऐसे ही मैंने सिक्स को सर्कल के सेंटर में कर दिया। तो फाइनली फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहाँ पर एक सिंपल सी क्लॉक का स्केच रेडी कर लिया है। अब हमें करना क्या है, सेंटर पॉइंट बनाना है। सेंटर पॉइंट बनाने के बाद उसमें हम लोगों ने सुइयां वगैरह जो हैं जो हम लगाना चाहते हैं वो हम लोग इसमें लगा सकते हैं। सबसे पहले तो मैं जो है यहाँ पर सेंटर पॉइंट बनाता हूँ, जो कि होगा ब्लैक कलर में। आउटलाइन को मैं इसकी यहाँ से ख़त्म करता हूँ, और इसको मैं रख देता हूँ सेंटर में। सेंटर में रख लेने के बाद हम लोग जो है थोड़ा सा अपने सर्कल को, सेंटर वाले सर्कल को बड़ा करते हैं। यहाँ पर से जो है मैं अपने सर्कल को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ जितना हो सकता है, जो हमारे जो है वाजे तौर पर दिखाई दे। तो फाइनली फ्रेंड्स, हम लोगों ने यहाँ तक ड्रॉ कर ली है। उसके बाद जो है हम यहाँ पर बनाते हैं एक सुई, साइड पे हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं। उसके लिए यहाँ से मैंने लिया रेक्टेंगुलर टूल, और रेक्टेंगुलर टूल लेने के बाद जो है मैंने इसको कन्वर्ट टू कर्व किया। कन्वर्ट टू कर्व कर लेने के बाद इसका मैंने मिड पॉइंट ढूंढा, और मिड पॉइंट ढूंढने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा कन्वर्ट कर दिया, और यहाँ से मैंने इसको कर देना है कर्व। और बिल्कुल इस तरह से मैंने इसको कर दिया कर्व, और मैंने इसको यहाँ से भी नीचे जानिब से भी जितना स्मूथ हो सकता है मैंने इसको कर दिया है। और मिड मिड जो है हम लोग इसका वो भी यहाँ पे थोड़ा सा कर्व कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने टू कर्व किया। टू कर्व कर लेने के बाद जो है आप लोग बिल्कुल सेम मेथड के साथ यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे जो है सुइयाँ वगैरह हमें आम तौर पर देखने को मिलती हैं वो हम लोगों ने यहाँ पर ऑलरेडी ड्रॉ कर ली हैं। इनको थोड़ा सा मैं स्मूथ कर देता हूँ, कटाऊँ वगैरह को जितना हो सके। आप लोग यहाँ पे मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो फाइनली फ्रेंड, ये जो है हमारे पास सुई का टॉप हिस्सा आ गया है। इसके बाद नीचे जो है हम वो भी यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक लंबी सी जो है रेक्टेंगुलर टूल की मदद से मैंने यहाँ पे ड्रॉ की, और इसको मैं थोड़ा सा स्मूथ कर दिया। स्मूथ कर लेने के बाद मैंने इसको रखा सुई के सेंटर में। सेंटर में रखने के बाद मैंने इसको कर दिया यहाँ से वेल्ड। वेल्ड करके आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे सामने एक जो है ब्लैक कलर की सुई यहाँ पर बन गई है। इसको जो है अब मैं अपने डिज़ाइन में सेट करता हूँ, और आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये किस तरह से सेट होती है। ओके नाज़रीन, यहाँ पर से जो है मैंने लाइंस को अभी यहाँ पे लगे रहने देना है। लाइंस को लगे रहने देने के बाद मैंने इसको किया सेंटर में, और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये बिल्कुल जो है हमारे सामने सेंटर पोजीशन में है। अब यहाँ से आप लोग जो भी टाइम करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो मैं इसको यहाँ रखना चाहता हूँ, और यहाँ से मैं इसको करना चाहता हूँ थोड़ा सा बड़ा, और यहाँ से जो है मैं इसको मूव करना चाहता हूँ जहाँ भी मैं मूव करना चाहूँ। पाँच यहाँ पर मैं पौने पाँच कर सकता हूँ, बल्कि पौने चार ही यहाँ पर जो है हमें ठीक नज़र आ रहा है, तो मैं पौने चार ही यहाँ पर कर देता हूँ। और यहाँ से जो है हमारे सामने सुई जो है छोटी होगी, क्योंकि अक्सर जो है सुई यहाँ पर हमारे पास एक सुई छोटी और एक बड़ी होती है इस तरह से। ओके नाज़रीन,
अब हमें करना क्या है, सेकंड की सुई हमें यहाँ पर बनानी है। सेकंड की सुई बनाने के लिए मैं यहाँ से यूज़ करता हूँ एक रेक्टेंगुलर टूल। रेक्टेंगुलर टूल यूज़ करने के बाद मैं इसने इसको किया सेंटर में, और सेंटर में कर लेने के बाद हम लोग जहाँ चाहें अब इसको मैं घुमा सकता हूँ। और इसको भी मैंने यहाँ से मिड किया, मैंने इसका मिड करने के बाद इसको जहाँ भी रखना चाहें आप लोग रख सकते हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हम लोगों ने सिंपली एक घड़ी रेडी कर ली है। उसके बाद यहाँ पर जो आप लोग यहाँ पे कलर देना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पर कलर दे सकते हैं। उसके लिए कोई भी कलर, जैसा कि यहाँ पर जो है हम लोग इसके सेंटर में कलर दे देते हैं, बल्कि इसी को मैं यहाँ से डुप्लीकेट करता हूँ। और डुप्लीकेट कर लेने के बाद इसमें कोई भी कलर जो आप लोग देना चाहते हैं, बल्कि मैं यहाँ पर देता हूँ कलर गोल्ड, गोल्ड कलर देता हूँ। और इसकी आउटलाइन को मैं यहाँ से कर देता हूँ थोड़ा सा वाइट। आउटलाइन को मैंने यहाँ से इसके कर दिया रेड 2.5 पर। मैंने इसको विड्थ किया, और विड्थ करने के बाद बिहाइंड फिल स्केल विद इमेज करके मैंने इसको कर दिया ओके। तो फाइनली फ्रेंड्स हम लोगों ने यहाँ पर जो है सिंपली एक घड़ी रेडी कर ली है। अब बाकी जो हमारा काम रह गया है वो इसके अंदर जो है इसके ऊपर कुछ शेड्स वगैरह हम लोगों ने यहाँ पर टाइप करनी है। तो शेड्स वगैरह को यहाँ पर टाइप करना मैं आप लोगों को सिखा देता हूँ। सबसे पहले हम लोगों ने इसको यहाँ डुप्लीकेट किया, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद यहाँ पर एक और डुप्लीकेट किया, और डुप्लीकेट दोनों करने के बाद यहाँ पे हम लोगों ने इसको कर दिया ट्रिम। तो ट्रिम करके आप लोग देख सकते हैं कि हमारे सामने ये शेप आ गई। अब इसके अंदर की सारी चीज़ों को मैंने इस तरह से डिलीट किया, और डिलीट कर लेने के बाद जो है इसे अपने डिज़ाइन में लगा दिया। और यहाँ से मैंने इसकी जो है साइज़ को थोड़ा छोटा किया, कलर मैंने इसमें दिया वाइट, आउटलाइन को मैंने इसकी ख़त्म किया। और ख़त्म कर लेने के बाद इसको मैं यहाँ से जो है थोड़ा सा मैंने इसको ब्लाइंड कर दिया इस तरह से। और इसी की मैंने यहाँ पर डुप्लीकेट की, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद इसमें मैंने कलर दे दिया थोड़ा सा ब्लैक कलर। और इनको मैंने यहाँ थोड़ा सा बड़ा किया, और बड़ा कर लेने के बाद मैंने इसको अपने डिज़ाइन में पावर क्लिप कर दिया ओके। नाज़रीन यहाँ से मैंने इसको भी डिज़ाइन में पावर क्लिप किया। अब हमें करना क्या है, यहाँ पर जो है अब हमें देना है कुछ शेड्स वगैरह हमें यहाँ पे देनी है, जो कि मैं यहाँ रेक्टेंगुलर टूल कह रहा हूँ, बल्कि यहाँ इलिप्स टूल की मदद से ड्रॉ करूँगा। 45 डिग्री पर नहीं, बल्कि यहाँ पे मैं 20 डिग्री पर मैंने रोटेट किया। 20 डिग्री पर रोटेट कर लेने के बाद आप लोग जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है हम लोग एक ड्रॉ कर रहे हैं ओके फ्रेंड्स। फाइनली जो है इसे मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कन्वर्ट टू कर्व किया, और यहाँ से मैंने इसको थोड़ा सा ब्लर कर दिया ताकि ये जो है एक स्मूथ शक्ल में हमारे सामने आ जाए। यहाँ पर मैंने इसको किया ब्लर, और इसको मैं थोड़ा सा कर दिया नीचे, और एक शेड जो है मैंने ऊपर क्रिएट कर दी बिल्कुल इस तरह से। इसको जो है मैं थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ अपने जगह के हिसाब से, और इनको थोड़ा सा जो है मैं स्मूथ करता हूँ। और इसको मैं हल्का सा लाइट करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से मैंने इसे यूनिफॉर्म किया, यूनिफॉर्म कर लेने के बाद ये ओके। नाज़रीन फाइनली जो है हमारे सामने ये पोजीशन जो है फ्लो की रेडी हो गई है। अब हमें करना क्या है, एक और शेड हम लोगों ने यहाँ पर ड्रॉ करनी है। उसको ड्रॉ करने के लिए भी हम लोग जो है यहाँ पर इलिप्स टूल का यूज़ करेंगे। इलिप्स टूल का यूज़ कर लेने के बाद जो है हमारे सामने जो शेप आएगी वो हमारी जो है फाइनली पोजीशन हो जाएगी हमारे क्लॉक की। तो कुछ देर हम लोग यहाँ पे वेट कर लेते हैं, क्योंकि हमारे कंप्यूटर की यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रही है। उसके बाद जो है मैं आप लोगों को एक डिज़ाइन रेडी करना सिखाऊंगा कि किस तरह से एक ग्लास को अपनी क्लॉक के ऊपर आप लोग ड्रॉ कर सकते हैं। तो नाज़रीन यहाँ पर जो है एक जो है यहाँ पर मैंने लिया ट्रांसपेरेंसी टूल। ट्रांसपेरेंसी टूल लेने के बाद जो है मैंने इसको कर दिया यहाँ से ब्लाइंड, और बाकी सारी शेड्स को मैं अपने डिज़ाइन में ऐड कर देता हूँ। अब यहाँ पर हम लोगों ने इसको करना है डुप्लीकेट, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद आप लोग जो है यहाँ से डुप्लीकेट करें। डुप्लीकेट कर लेने के बाद अंदर की सारी चीज़ों को मैंने यहाँ से डिलीट किया, और डिलीट कर लेने के बाद मैंने यहाँ से एक और इलिप्स टूल लिया, और इलिप्स टूल लेने के बाद जो है इसको मैंने यहाँ से कर दिया
दोनों को सिलेक्ट किया, और यहाँ से सेट कर लेने के बाद मैंने सबको जो है ग्रुप किया, और ग्रुप कर लेने के बाद अपने डिज़ाइन के फ्रंट पर रख लिया। ओके नाजी, यहाँ से जो है अनवांटेड पार्ट को मैंने डिलीट किया, इसमें मैंने कलर यहाँ पे फिल किया वाइट। आउटलाइन को मैंने यहाँ से ख़त्म किया, और ख़त्म कर लेने के बाद जो है इसको हम लोग जितना चाहें यहाँ से कर सकते हैं। तो ओके नाजी, यहाँ पर जो है ये पोजीशन मेरे पास फाइनली आ गई है। तो नाज़रीन, यहाँ पर जो है हम लोगों ने एक डिज़ाइन बना लिया है, एक जो है क्लॉक यहाँ पर रेडी कर ली है। तो यहाँ पर जो है हम लोग आउटलाइन वगैरह को इसकी जितना मर्ज़ी थिक करना चाहें कर सकते हैं। जैसा कि मैंने 5 पर मैंने इसकी आउटलाइन को थिक कर दिया, बाहर की आउटलाइन को, बल्कि थोड़ा सा और थिक करते हैं, मैंने इसको कर दिया 10 पर, और अंदर की सारी आउटलाइंस को मैं यहाँ से कर देता हूँ ख़त्म, ताकि ये आउटलाइंस जो हैं हमारे सामने यहाँ पर ख़त्म हो जाएं, और बाकी जो हैं हमारे पास जो हम लोगों ने रहने देनी है आउटलाइन, जस्ट वो ही यहाँ पर रहें। ओके नाज़रीन, यहाँ पर जो है हमारे सामने क्लॉक रेडी हो गया है। इसकी मैंने डुप्लीकेट बनाई, और यहाँ पर मैं इसकी शेडो को क्रिएट करता हूँ। शेडो को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ से जो है ड्रॉप शेडो का जो है टूल यहाँ पर मैंने सेलेक्ट करना है, और सेलेक्ट करने के बाद अपनी जो है वॉल क्लॉक की शेडो को मैंने यहाँ से ड्रॉप कर देना है इस तरह से। ओके नाज़रीन, यहाँ पर जो है मैंने इसकी शेडो को ड्रॉप कर दिया। जितना आप लोग ड्रॉप करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो यहाँ पर ओपेसिटी वगैरह जितना आप लोग रख सकते हैं रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको कर दिया आउटसाइड, और आउटसाइड पर कर लेने के बाद मैं इसकी जो है ओपेसिटी को यहाँ से मैं कर देता हूँ 5 पर। यहाँ से मैंने ओपेसिटी की थिकनेस इसकी मैंने कर दी 5, और 5 कर लेने के बाद जो है मैं इसको अपने डिज़ाइन में सेट कर देता हूँ। यहाँ पर जो है ये प्रॉपर्टी हमारी अपने डिज़ाइन पर अप्लाई कर दी है। प्रॉपर्टी को अप्लाई कर लेने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये बिल्कुल स्मॉल साइज में हमारे सामने शेडो आ गई है। इसके बाद जो है मैं अपने डिज़ाइन में इसको ऐड करता हूँ इस तरह से। तो फाइनली फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे सामने यहाँ पर जो है एक डिज़ाइन रेडी हो गया है, जिसमें जो है एक बहुत ही प्यारी वॉल क्लॉक हमारे सामने आ गई है। उम्मीद करता हूँ नाज़रीन आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोगों ने काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ सीखी है। नाज़रीन, अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा, और अपने मोटिवेशनल कमेंट्स से आप लोग जो है इस डिज़ाइन के बारे में राय दे सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन वगैरह पूछना हो तो आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो नाज़रीन, मैं था आपका होस्ट मोहम्मद अनस, और आप देख रहे थे इस टाइम हमारा चैनल अनस कंप्यूटर एंड ग्राफिक्स। लेकिन जाने से पहले मैं आप लोगों को एक बार कह दूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिना वक्त गवाए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ डेली बेस पर आप लोगों के लिए लेकर हाजिर होता रहता हूँ। नाज़रीन, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।